हेलो फ्रेंड्स, वेलकम बैक वंस अगेन। मैं आपका दोस्त मोटिवेशनल स्पीकर एंड एक्यूप्रेशर हीलर ब्रजेश तिवारी आपका बहुत स्वागत करता हूं आज के इस वीडियो सेशन में। और दोस्तों, आज हम बात करने वाले हैं स्नीजिंग प्रॉब्लम के बारे में। जी हाँ, छींकने की समस्या के बारे में। तो दोस्तों, सर्दियों में छींक जुखाम के साथ कई और भी कारणों से आने लगती है। छींक के कारण कई हो सकते हैं। ये न केवल जुकाम बल्कि धूल मिट्टी, प्रदूषण, एलर्जी की वजह से भी हो सकता है। लेकिन सर्दियों में छींक आने के सबसे बड़ा कारण सर्दी लगना ही है। सर्दियों में अधिकतर लोगों को जुकाम के साथ साथ छींक आने की संभावना समस्याएं आम होती हैं। कई दिनों तक बार बार छींक आने की समस्या परेशान करती है। ठंड में ब्रीदिंग सिस्टम में इन्फेक्शन का चांस भी ज़्यादा होता है, जिसकी वजह से सांस में दिक्कत, छींकने की समस्या के साथ गले में खराश भी होती है। ऐसे में छींक से राहत पाने के कुछ तरीके अपनाने की ज़रूरत है। जुकाम और छींक से तुरंत राहत पाने के लिए यहाँ आपको कुछ घरेलू नुस्खे बताने जा रहे हैं, जिन्हें आप पूरा वीडियो देखें। तो सबसे बड़ा कारण होता है धूल, धुआं और तेज गंध के संपर्क में आने से हमारे जो नाक के अंदर की म्यूकस झिल्ली होती है वो उत्तेजित हो जाती है। इससे छींक आने लगती है। यानी कि जब प्रदूषण युक्त वातावरण होता है तो उसमें रहने से छींक की समस्या में वृद्धि होती है। सर्दी या जुकाम होने पर भी व्यक्ति को छींक आने लगती है। एलर्जी से ग्रस्त रोगियों में पराग कणों के संपर्क में आने की वजह से भी छींक आने लग जाती है। और दोस्तों, किसी दवा विशेष के रिएक्शन के कारण भी छींक की समस्या पैदा हो जाती है। एलर्जी भी छींक आने का कारण बन सकती है। किसी विशेष चीज़ से एलर्जी है और उसके यदि अपन पास जाएंगे तो वहाँ छींक आने की संभावना बढ़ जाती है। अब बात करते हैं कि छींक की समस्या से निजात पाने के घरेलू उपाय कौन कौन से हैं। तो सबसे पहला है कि लौंग की चाय, लौंग, अदरक और दालचीनी, इन तीनों को मिलाकर इनका काढ़ा बनाएं और काढ़े को पिए तो छींक की समस्या से काफ़ी राहत महसूस होती है। दूसरा, तुलसी, अदरक, लौंग, काली मिर्च की चाय पिए। यानी कि अपनी जो चाय है उसमें आप तुलसी, अदरक, लौंग और काली मिर्च को शामिल करें, ऐड करें। उससे छींक की समस्या में राहत होती है। उबलते हुए पानी, जैसा कि आप वीडियो में देख सकते हैं, पानी उबलता हुआ और उबलते हुए पानी में पुदीने के तेल की कुछ बूंद डालें। इसकी भाप लें। भाप लेने से छींक की समस्या में बहुत आराम मिलता है। छींक आने पर और हम क्या कर सकते हैं, जो अपने घर में हींग होती है इसकी सुगंध को लगातार सूंघें। ये भी छींक रोकने में बड़ी कारगर होती है। अगला, गर्म पानी में 1 चम्मच शहद और आधा चम्मच दालचीनी पाउडर मिलाकर पिएं। इससे छींक में बहुत ज़्यादा आराम मिलता है। और दोस्तों, हल्दी है। हल्दी में एलर्जी से राहत दिलाने की क्षमता होती है। भोजन में हल्दी का प्रयोग थोड़ी ज़्यादा मात्रा में करें। इसके अलावा 1 गिलास गुनगुने पानी में 1 चम्मच शहद और आधा चम्मच नींबू का रस मिलाकर पिएं तो छींक में बहुत ही फायदेमंद होता है। लहसुन की 3-4 कली को पीसकर 1 गिलास पानी में उबाल लें और इस पानी को छानकर गुनगुना करके दिन में 2-3 बार पिएं तो छींक में फ़ायदा मिलता है। छींक की समस्या से निजात पाने के लिए नाक में बादाम रोगन, अणु तेल या फिर सरसों का तेल है उसकी आप कुछ बूंदें डालें और इसके अलावा कुछ बूंदें आप नाभि पर लगाएं तो छींक की समस्या से राहत मिलती है। दोस्तों, ये घरेलू से जो नुस्खे हैं ये बहुत ही फायदेमंद हैं, लेकिन इनको किसी अनुभवी चिकित्सक की सलाह के अनुसार आप करें, क्योंकि किसकी मात्रा कितनी लेनी है ये हमें पहले थोड़ा जानकारी जरूर कर लें। और हमारे इस वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, कमेंट करें और आप बताएं आप किस प्रकार के वीडियो
देखना चाहते हैं। और डिस्क्रिप्शन में बहुत सारे वीडियो की लिंक दे रखी है, वहाँ से आप हमारा नया वीडियो देख सकते हैं।